ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਨੀ ਬਹਿਣਾ, ਕੇਵਲ ਦੋ ਮਿੰਟ ਦੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ।
ਬਾਬਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਸਮੂਹ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੰਤਸਰ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਮਾਣ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਪਰਮ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਸਰੂਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਰੇਖ ਹੇਠ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਰਹਿਨੁਮਾਈ ਹੇਠ ਪੰਜ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਹੇਠ ਇੱਥੇ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਪਹੁੰਚਾ ਹੈ ਔਰ ਬੇਅੰਤ ਸੰਗਤਾਂ ਹਨ ਤਕਰੀਬਨ 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਗੱਡੀ ਹੈ ਅਤੇ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਪੰਜ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜੀ ਪੰਜ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੇ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਪਾਲਕੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਇਹਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਇਲਾਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਔਰ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਖਾਸ ਕਰ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਪਰਾਲਾ ਆ, ਬਹੁਤ ਲੱਖਾਂ ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਚੁੱਕੇ ਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸੰਚਾਰ ਕਰਵਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਬਦ ਗੁਰੂ ਦੇ ਲੜ ਲਾ ਚੁੱਕੇ ਆ। ਅਤੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵੱਲੋਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਔਰ ਚਾਹ ਪਕੌੜਿਆਂ ਦਾ ਲੰਗਰ ਜੋ ਹੈ, ਛਬੀਲਾਂ ਦੇ ਜੋ ਲੰਗਰ ਹਨ ਉਹ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇ ਆਮਦ ਵਾਸਤੇ ਲਗਾਏ ਗਏ ਹਨ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨ। ਔਰ ਅਸੀਂ ਸੰਤ ਬਾਬਾ ਸਰੂਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਪੁੱਤਰ ਬਾਬਾ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਅਤੇ ਸਮੂਹ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ, 550 ਸਾਲ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੰਭ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਹੁਣ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਵਿਖੇ ਪਹੁੰਚਾ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸੋਨਿਆਲ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਦੇਗ ਤੇਗ, ਦੇਗ ਤੇਗ, ਪੰਥ ਕੀ, ਪੰਥ ਕੀ, ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ, ਰਾਜ ਕਰੇਗਾ, ਦੇਗ ਤੇਗ, ਦੇਗ ਤੇਗ, ਪੰਥ ਕੀ,
बोलो सोने आलो बोलो सोने आलो संत बाबा रणजीत सिंह गुरुद्वारा शहीदां हुशियारपुर दा सारी संगत प्रबंधकां दा बहुत बहुत धन्नवाद है। इन्हां ने नगर कीर्तन दा गुरु ग्रंथ साहिब महाराज पंज प्यारियां दा बहुत सुंदर उपराला करके और संगतां दा बहुत वड्डा सत्कार कीता है और गुरु साहब इन्हां नूं चढ़दियां कलां बख्शण। अगे भी हमेशा ये प्यार सत्कार इसे तरह साडी झोली च पाउंदे रहिंदे ने। गुरु ग्रंथ साहिब जी दे नाल बाणी दे नाल शब्द नाल कीर्तन दरबारां दे नाल इन्हां दा बहुत ज़्यादा प्यार है। कीर्तन करन वाले दा बेहद सत्कार करदे ने। सतगुरु इन्हां नूं होर चढ़दियां कलां बख्शिश करन। जिहड़ी चीज़ अज दिनों दिन फर्क पैंदा जा रहा है कीर्तन वाले दा कथा वाले दा जां गुरु के ग्रंथी दा वजीर दा सत्कार दिनों दिन साडे आम देखीदा कि मनां 'च घटदा जा रहा है। वो बाबा रणजीत सिंह दे विच असीं इह चीज़ देखी आ। इन्हां दे उत्ते बहुत कृपा है। गुरसिख का बड़ा सत्कार करते हैं। प्रचार प्रसार वाले का बहुत दिलों हिरदे तो सत्कार करते हैं। महाराज इन्हां होर चढ़दियां कलां बख्शिश करन। तो नगर कीर्तन जो भी संगतां इत्थे जल पाणी पूरा तैयार है। गड्डियां 'च भी पहुँचा दिता गया है। कोई रह गया होवे तो आके जल पाणी जरूर छक लवे। थोड़ी जी स्पीड रखो। सफ़र बड़ा लंबा है। पहुँचना डिसिप्लिन विच जाना है। हर गड्डी 'च जाप होना चाहिए। ओवरटेक नहीं करना। सब नूं बेनती है। संगत वल्लों बाबा रणजीत सिंह जी का बहुत बहुत धन्यवाद। सारियां संगतां का धन्यवाद। दास वल्लों ये बेनती भी है भी सुल्तानपुर लोधी साढ़े नाल चलन। साडा गरीबां का सहयोग देन। समेत संगतां नाल चलो। आओ साढ़े 500 साल असी देख रहे अपनी उम्र में जिनी कु साडी उम्र गुरु ने सानू देती अज तक। जे सोचिए भी 600 साल देखांगे वो सानू देखना नहीं मिलना। साड़ी तो उम्र यो ही है। साढ़े 500 साल ही सब तो वड्डा है। आनंद माणिए गुरु नानक दियां खुशियां प्राप्त करिए। बाणी बाणे नाल जुड़िए। खंडे बाटे दा अमृत छक के सिंघ सज के जीवन सफला करिए। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। Oh, no.
ਸਰਦਾਰ ਜਸਪਾਲ ਸਿੰਘ ਬਿੱਟੂ, ਸਰਦਾਰ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਪੰਜ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੇ ਵੀ, ਨਿਸ਼ਾਨ ਸਾਹਿਬਾਂ ਵਾਲੇ ਨੇ ਵੀ ਆਏ, ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਨੇ ਵੀ ਲੰਗਰ ਛਕਣਾ। ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ, ਲੰਗਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਛਕ ਲਓ, ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾ ਕੇ ਰੁਕਣਾ। ਕਿਤੇ ਵੀ ਗੱਡੀਆਂ ਤੋਂ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਉਤਰੇਗੀ, ਇੱਥੇ ਹੀ ਉਤਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਕਿਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਵੀ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਛਕਣਾ ਛਕਾਉਣਾ, ਹੱਥ ਮੂੰਹ ਧੋਣਾ ਜਾਂ ਸਾਹ ਸੰਕਿਰਿਆ ਸਾਧਨੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ 10 ਮਿੰਟ ਹੋਰ ਰੁਕਾਂਗੇ। ਸਾਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਪ੍ਰਤੱਖ ਸਰੂਪ, ਜੋ ਹੁਣ ਤੋਂ 550 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸੰਸਾਰ 'ਤੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋ ਕੇ ਜਗਤ ਜਲੰਦੇ ਨੂੰ ਜੋ ਸੜ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਧਰਮੀ ਲੋਕ ਰਿਸ਼ਵਤਾਂ ਲੈ ਕੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਰਾਜੇ ਕਸਾਈ ਬਣ ਬੈਠੇ, ਅਹਿਲਕਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਠੱਗ ਰਹੇ ਸਨ, ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਔਰ ਸਿੱਧ ਜਤੀ ਜੋਗੀ ਨਾਥ ਪਹਾੜਾਂ ਦੀਆਂ ਕੰਦਰਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਲੁਕ ਗਏ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ
साढ़े 500 साल पहला प्रकट हुए सतगुरां ने शब्द की ताकत के नाल शब्द के आसरे के नाल वड्डे वड्डे जिहड़े आकी सन क्योंकि सतगुरु जी हमेशा आकियां दे कोल जाया करदे सन। किसी कौम के आगू को जाना, किसी विगड़े हुए राजे के कोल जाना, किसी ठग को जाना, किसी चोर को जाना, किसी कातल को जाना, और सतगुरां ने उस गलत काम करने वालों सच का राह दसिया। इस सड़ती हुई लोकाई को सतगुरां ने शब्द की ताकत के नाल फारन का यत्न किया। तपते हुए हिरदिया को धन गुरु नानक देव जी महाराज सच्चे पातशाह ने शांति बख्शिश की और सतगुरां ने संगत अते गुरु की बाणी को बहुत वड्डी महानता दिती है। जद गुरदेव जी अचल बटाले की धरती से आए बहुत सारे लोग सिद्धा के दुआले इकट्ठे हुए बैठे सन। जब गुरु जी उत्थे आए तो सारे लोग उठ के सतगुरां के चरणों में आके बह गए। सिद्धा ने सवाल किया आके कि ऐ नानक तेरे को ऐसी कीड़ी ताकत है, तो जिथे भी जाना लोग तेरे पिछे पिछे हो तुरते हैं, तेरे चरणों में आके बैठ जाते हैं, तेरा हुक्म मानते हैं, तेरे को कीड़ी करामात है, जे कोई है तो सानू भी दिखा। भाई साहब भाई गुरदास जी होर ने जिक्र किया है कि सिद्ध आखण सुन नानका तुम्हें जग नू क्या करामात विखाई, कुछ विखा ले असानू भी तू क्यों ढिल वे ही लाई, कि तेरे कोल कीड़ी ऐसी करामात है जो तू जग नू विखाई है, जे तेरे कोल कोई करामात है तो कोई सानू भी दिखा। तो सतगुरु गुरु नानक देव जी महाराज ने बहुत प्यारे वचन जो भाई साहब भाई गुरदास जी होर ने बख्शिश की है लिखे ने, बाबा आखे नाथ जी असा थे वेखण जोगी वस्त न काई, गुरसंगत बाणी बिना दूजी ओट नहीं है राई। कहते कि मैनू एक राई मात्र भी संगत अते बाणी तो बिना किसी होर का आसरा नहीं। मैं हुणे सुन रहा सा कि संत बाबा सरूप सिंह जी संगत को बेनती कर रहे सन कि इस नगर कीर्तन को मेरे नाम के नाल ना जोड़िया जाए। बहुत सोहने शब्द ने, बहुत सोहने वचन ने कि यह वड्याई कि धन गुरु नानक देव जी महाराज सच्चे पातशाह दी है। आप गुरु को सिख हाँ और साडा सब का फर्ज बनता है कि जिन्ना भी हो सके, क्योंकि असं 550 साल प्रकाश पुरब धन गुरु नानक देव जी महाराज का ना रहे हैं, ऐसी वो तो प्रचार करिए। धन गुरु नानक देव जी महाराज सच्चे पातशाह जी की जो वड्याई जगत के प्रगट हुई, क्योंकि प्रगट हुई चीज एक मैं बेनती कर दिया, प्रगट हुई चीज को कदे कोई खत्म नहीं कर सकता। सतगुरु नानक प्रगटिया मिट्टी धुंद जग चान हो, सतगुरु जी प्रगटे ने, खालसा प्रगट होया, खालसा अकाल पुरख की फौज प्रगट हो, खालसा परमात्मा की मौज, खालसा प्रगट होया, प्रगट भई सगले युग अंतर गुरु नानक की वड्याई। गुरु नानक की वड्याई संसार में प्रगट हुई है और ये नित नित दिन दिन दुगणी चौगणी ये वड्याई सतगुरु गुरु नानक देव जी महाराज के जगत के वधेगी। सतगुरु जी की जो वड्याई करद्या होया अज ये नगर कीर्तन चंडीगढ़ की धरती तो 38 सैक्टर गुरुद्वारा संत सर साहब जी तो महापुरुष संत बाबा सरूप सिंह जी भाई गुरप्रीत सिंह जी होर ने सतगुरु जी की कृपा सतगुरु जी की छत्र छाया के हेठ पंज प्यारे साहबान की अगवाई में आप सब संगत के सहयोग नाल आरंभ किया, जो कि वक् वक् पड़ावों तो हुंदा होया इस धरती उत्ते पुज्जा और इतों इस नगर कीर्तन ने जाके गुरुद्वारा बीर साहिब सुल्तानपुर लोधी रात में जाके समाप्ति करनी है। सतगुरु जी ने 550 साल प्रकाश पुरब दियाँ समुचे संसार भर में वसदियाँ गुरु नानक नाम लेवा संगतान तख्त श्री केसगढ़ साहब जी वालों बहुत बहुत मुबारक और बाबा जी ने आप सारी संगत को बहुत बहुत मुबारक जिन्होंने यह बहुत बड़ा उपराला किया, क्योंकि नगर कीर्तन मैं एक विद्वान को पढ़िया, वह कहता है आता आप नहरा देखते हैं ना, नहरा देखते हैं, सूए देखते हैं, तो इन्होंने बेच ना एक ठोकर बनी होती है, वो ठोकर से जो पानी आता है तो पानी फिर दोबारा तेज गति दौड़ना शुरू कर देता है,
जब वो पानी की गति हौली धीमी होती है ना, ठोकर तक पानी पहुँचता है तो पानी फिर दोबारा ठोकर से आके तो गति अपने तेज कर लेंदा है। उन्हें उदाहरण दी है कि गुरपुरब गुरसिख इस तरह मनाते हैं, जिमें जिमें गुरपुरब नेड़े आता है तिवें तिवें गुरसिख जोड़े ने उस सेवा की प्रचार की जी गति है वह तेज कर लेंगे। सो अज पूरे संसार भर के धन गुरु नानक देव जी महाराज जी का 550 साल प्रकाश पुरब जिथे जिथे भी कितने समागम होंगे ने वह धन गुरु नानक देव जी महाराज को समर्पित किए जाते हैं और सारिया संगतान बहुत बहुत मुबारक ने। और गुरु चरणों के अरदास है कि सतगुरु अपने खालसा पंथ के अंदर एक टाइप फाक बख्शिश कर, खालसा पंथ की सदा वास्ते चढ़ती कला कर। जो सानू सतगुरां ने एकत्र होकर बैठने की जुगत दसी सी, सारा पंथ एकत्र होकर बैठे हुए एकत्र बिरो मेरे भाई दुविधा दूर करो ले बुलाए, हर नामे के हो वो जोड़ी गुरमुख पैसो सफा विशाए। ये गुरु नानक देव जी महाराज सच्चे पातशाह का उपदेश सानू सारिया अपने जीवन के धारण करना चाहिए ता कि दिन दिन ये दुगड़ी सवाई जी गुरु नानक की वड्याई है इस संसार के विच हो। सब का धन्यवाद, वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतह। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। सतगुरु नानक प्रगटिया मिठी धुंद जग चानण होवा, ज्यों कर सूरज निकलिया तारे छपे अंधेर फलोवा। भाई साहब भाई गुरदास जी के बचना अनुसार धन धन सतगुरु गुरु नानक देव जी महाराज सच्चे पातशाह जदों संसार ते प्रगट होए तो बहुत सारा हनेरा जिहड़ा आपां रात वेले हनेरा वेखदे आ, इह हनेरा नहीं अग्ञानता दा हनेरा सी। किधरे भी ज्ञान दा चंद्रमा, किधरे भी ज्ञान दा कोई चानण नज़र नहीं सी आउंदा। सतगुरु कहिंदे ने हौ भाल विकुन्नी होई अंधेरा राहो ना कोई, मैनू कोई राह नहीं लभदा, मैं राह लभ लभ के थक चुकी हाँ। उस वेले उस अंधकार दे समय धन धन सतगुरु गुरु नानक देव जी महाराज 550 साल पहला संसार ते प्रगट होए सन। सतगुरु गुरु नानक देव जी महाराज सच्चे पातशाह दा 550 साल प्रकाश पुरब पूरे संसार भर दे विच जिथे जिथे भी गुरु नानक नाम लेवा संगतां वस्तियां ने बहुत ही चा बड़ी श्रद्धा दे नाल बड़ी भावना दे नाल समुच्चा पंथ एकत्र हो के गुरु साहब का प्रकाश पुरब मना रहा है। इस ही संबंध में मानयोग संत बाबा सरूप सिंह जी चंडीगढ़ वाले भाई गुरप्रीत सिंह जी होरां ने समुची संगत के सहयोग नाल चंडीगढ़ के 38 सैक्टर गुरद्वारा संत सर साहब जी तो अज सवेरे नगर कीर्तन आरंभ किया, जो पड़ा दर पड़ा हुंदा होया नगर कीर्तन अज बेगोवाल दे कोल जो ये नगर है इत्थे पहुँचा। इत्थे दीवान लगे सन संगतां दे वास्ते, जल पानी वास्ते, लंगरां दे वास्ते गुरमुखां प्यारिआं ने बहुत ही वधिया प्रबंध कीते होए ने और इत्थे दीवान सजिआ। इत्थों हुण जो नगर कीर्तन है वह अगले पड़ा वास्ते जो रवाना होना है और रात नूं नगर कीर्तन गुरद्वारा बेर साहिब सुल्तानपुर लोधी दी धरती ते पहुँच के नगर कीर्तन की समाप्ति होनी है, जिते महापुरखों के वलों गुरधामों की उसारी करवाई जाती है। उत्थे महापुरखों के वलों जो गरीबां लोड़वंदां वास्ते हस्पताल भी खोले जाते हैं, स्कूलों की सेवा भी की जाती है और नाल नाल महापुरख संत बाबा सरूप सिंह जी चंडीगढ़ वाले भाई गुरप्रीत सिंह जी देशों प्रदेशों के विच विचर के सिखी का प्रचार प्रसार भी करते हैं। समुचे संसार भर में वसदियां गुरु नानक नाम लेवा संगतां दास वलों और संत बाबा सरूप सिंह जी होरां इस 550 साल प्रकाश पुरब दियां और सतगुरु जी की माण वडियाई विच सजाए हुए नगर कीर्तन दियां बहुत बहुत मुबारक और थां प्रथां जिथे कि गुरु नानक नाम लेवा संगतां बैठिया ने, क्योंकि कला कला सिख प्रचारक है, सानू गुरु नानक साहब जी की वडियाई का हर एक थां ते प्रचार करना चाहिए ता कि सतगुरु की वडियाई नित चढ़े सवाई वाली जी बख्शिश है वह पूरे संसार दे विच वरत जाए। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। कल तारण गुरु नानक आया, गुरु नानक साहब जी के 550 साल प्रकाश पुरब में समर्पित विशेष नगर कीर्तन जो कि चंडीगढ़ तो आरंभ होकर सुल्तानपुर लोधी की धरती से पहुँच रहा, जिदा के रस्ते दे विच वख वख पड़ावां दे भरवां स्वागत हो रहा।
पाइप बैंड का नज़ारा आप देख रहे हैं। पहुंचा जिथे के बड़ी वड्डी तादाद में संत संत बाबा सरूप सिंह जी आप गड्डी दे विच जांदे होए आप दर्शन कर सकते हैं। पांच प्यारे साहबान गुरु के निशान जी सिंह गुरद्वारा संतसर साहिब सुल्तान तो सुल्तानपुर लोधी की धरती तक पहुँचा जो गुरु के निशान जी सिंह का स्वागत करते हुए पांच प्यारे साहबान सो संगत फुल वरसा हुई तो सो आप देख सकते हैं कि कितना उत्साह सुंदर फुलां लदी पालकी साहब दे विच सुभायमान साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज संत बाबा सरूप सिंह जी वालों देश विदेश दियां संगतियां दे सहयोग दे नाल नगर कीर्तन सजाए गए। तेरे दर तो चरना दर कोई को संत बड़ी श्रद्धा भावना दे नाल सत्कार दे नाल संगत नमस्कार कर दिया हुई लगातार कीर्तन चल रहा है गुरु नानक साहिब जी दे 550 साल प्रकाश पुरब के मौके ते हर गुरमुख प्यारे दी इच्छा हुंदी है कि मैं भी जाके उस पवित्र धरती नूं सजदा करां जिथे गुरु बाबे ने रहमत वरसाइया। सो यह सारा बड़ा जथा बड़ा बहुत बड़ा काफला आप देख सकते हैं बड़ी दूर तक जिथे तक शायद कैमरे की इस वेले पहुँच है उत्थे तक ही आप देख सकते हैं कि गड्डिया का बहुत चल रहा है इस वेले नगर कीर्तन का कोई बचन साझे करते हरे ये नगर कीर्तन चंडीगढ़ गुरद्वारा संतसर साहब तो चल के सुल्तानपुर लोधी पहुँचना है। यदा मेन मकसद यही है कि गुरु नानक साहब जी के सिद्धांत को पिंड पिंड नगर नगर शहर शहर पहुँचाया जाए जिमें असी अबेसले हो चुके हैं बाणी तो गुरु नानक के सिद्धांतों तो कुड़ी मार का जमाना चल रहा नशे का जमाना चल रहा समाजिक दाज दहेज बुराइया का काम चल रहा है इन्हों ठल पवे इस करके नगर कीर्तन गुरु साहब जी की महान सिद्धांतों घर घर पहुँचाने वास्ते किया जाता वक् वक् नगर काफ़ी भरवान संगत वालों स्वागत किया जा रहा है उत्साह भी काफ़ी नज़र आ रहा बाबे। हाँ जी हाँ जी ये गुरु साहब की कृपा हैगी भी है कि अभी पहला भी बाणी बाणा लैके इन्ह पिंड नगर च कीर्तन करते रही प्रचार करते रही अमृत संचार करते रही गुरु घर की सेवा भी इन्होंने पिंड कराई है तो इन पिंड जिमें गरीब लड़कियां भी बहिया गुरु घर भी बनाए वो गुरु घर जोड़े बिल्डिंगा बहुत पुरानिया बिरद हो चुकिया सी ते गुरु साहब के उत्ते मिट्टी डिगदी सी मकेरिया एरिए इस करके गुरदासपुर एरिया दे सारा तां करके इधर नूं अज मेरा गरीब का साथ दे रहा कि पहला आपां इन्हां दे विच
हर तरह करके विचरे हुए हैं। काफ़ी लंबे अरसे तो आप जी, मैं जानता कि करीब 90 तो 1990 तो 85 तो चल रहे जी, 85 चल रहे। सो 85 1985 तो वेखो बाबा जी वालों मुहिम जी चलाई जा रही है सिखी प्रचार की, नगर नगर जाके दवान सजाने। 3-4 साल साइकिल ते लाए जी, फिर 3-4 साल स्कूटर से ही, हूँ गुरु ने गड्डिया बख्शिया, तो पिंड पिंड नगर नगर का देशों विदेशों का प्यार बख्शिया। अरदास करो साढ़े वास्ते कि इस तरह ही चलते रहिए। साइकिल ये बड़ी प्रचार की एक मुहिम काफ़ी लंबे अरसे तो जो बाबा जी वालों चलाई जा रही थी, इस वक्त काफ़ी चढ़ती कला में आप देख रहे हैं कि जिते संगतों का भी बड़ा उत्साह आ, नगर कीर्तन का पिंड दर पिंड भरवान स्वागत संगत कर रही ने, ते बाबा जी दे मन दे बलबले भी असं आप जी सांझे किए, तो अगले पड़ावों वाल भी हूँ आप वधदे हैं जी। बड़े ही उत्साह के नाल नगर कीर्तन के संगत शामिल हो रही ने, स्वागत कर रही ने, एक बड़ा चाह आ 550 साल महाराज का, क्योंकि हर किसी के मन के पिछे भावना कि जो 500 साल मनाया से उदों असी उस शामिल नहीं सी, तो जेड़े सीगे वो शायद अज नहीं गए, तो जेड़े अज ने उन्होंने 600 साल शायद ना हो। सो पूरे उत्साह के नाल इस वक्त अपन तख्या कि नगर कीर्तन च बड़ी वड्डी तादाद दे विच संगत शामिल हो रही ने, स्वागत कर रही। साढ़े नाल भाई गुरप्रीत सिंह जी मौजूद ने जेडे कि जिथे कीर्तन के राही संगत की सेवा कर रहे हैं, उत्थे गुरु चरणों के नाल जोड़ने वास्ते वड्डे उपराले। सो भाई सब कुछ बचन इस वक्त संगतों के नाल सांझे करो। संगत टीवी देख रही समूह साध संगत नू दास वल्लों सब तो पहला फतेह बुलाने, वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। धन श्री गुरु नानक साहब जी का जो 550 साल महापुरशां बाबा सरूप सिंह जी वालों गुरद्वारा संसर साहब तो शुरू हो के बेर साहब जाके संपूर्ण होना आ। इस नगर कीर्तन का मुख मंतव जिहड़ा वो जागृति लियानी है, जो अज पंथ दे विच बहुत दुफाड़ पाए जा रहे, दुविधा पाई जा रही है, सिख सिख नूं देख के जरदा नहीं है, कट्ठे हो के नहीं बहिंदे, आपां शराबी शराबी कट्ठा हो जांदा है, ठग ठग होर सारे वरायटी के कट्ठे हो जाते, पर सिख सिख नहीं कट्ठे होंदे। तो वह प्लेटफॉर्म से कट्ठे करन वास्ते एक पिता एक सके हम बारक तू मेरा गुरहाई, सतगुरु जी के पावन उपदेश नूं गुरु नानक साहब जिया के पावन उपदेश नूं घर घर विच पहुँचाने वास्ते महापुरशां वल्लों पिंड पिंड जिथे गुरम समागम कराए जा रहे ने उत्थे एक विशेष उपराला कराया गया भी, क्योंकि वड्डे सागर विच एक बूंद की न्याई है जो गुरद्वारा संसर साहब वल्लों महापुरशां वल्लों गुरु नानक साहब जी का प्रकाश पुरब मनाया जा रहा है। बिल्कुल इस गल की बहुत वड्डी लोड़ है जिहड़ा नुकता आप जी ने साझा किया, क्योंकि एक समा सी गुरसिख गुरसिख नूं देख के तो वह जी करता सी कि मैं टै पवां जां गुरसिखां की हर धूड़ दे हम पापी पी गत पाए, ऐसिया भावनावां सी, पर मैनूं लगदा कि जिवें जिवें असीं थोड़ा जिहा अगे वध रहे हां असीं सगों इकट्ठे होण दी बजाए निखड़ रहे हां। सो सानूं इस गल दे उत्ते बिल्कुल बहुत जोर देना चाहिए, तो जे आपां तां है ही एक गुरु के बच्चे हाँ, पुरातन गुरसिख तां कहिंदे सी असीं गुर भाई हाँ, तो इस पक्ष मैं समझा जरूर जिहड़ा उद्यम जिहड़ा तुसीं कर रहे बहुत शलाघायोग आ, ते की होर की हाँ जी भाई साहब जी बेनती इदा सी भी गुरु नानक साहब जी ने अपने नाल एक पासे भाई बाला जी नूं लाया, दूजे पासे भाई मरदाना जी नूं लाया, विचकार गुरु नानक साहब जदों बहिंदे सन वह एक एडा वड्डा सांझीवालता का उपदेश सी, एक पासे हिंदू सी एक पासे मुसलमान सी, जदों गुरु नानक साहब संसार ते विचरदे ऐसा प्रेम सतगुरां ने संसार विच वरताया, दास नूं लेह लद्दाख भी जाण दा मौका मिलिया, गुरद्वारा पत्थर साहब अज भी उत्थे गुरु नानक साहब जी दी पत्थर उत्ते पिठ छपी है, जिथे गुरु नानक साहब जी नूं नानक लामा कह के पुकारिया जांदा है, ऐसे कई नामों तो गुरु नानक साहब नूं सारे संसार विच ना केवल हिंदुस्तान विच इंडिया च सारे वर्ल्ड दे विच ही जिथे जिथे गुरु नानक साहब गए बगदाद गए उत्थे वह गुरु नानक साहब नूं अपना अवतार मानदे, उहदा कारण यही सी वी गुरु नानक साहब ने नफरत नहीं फैलाई, गुरु नानक साहब ने ईरखा नहीं फैलाई, गुरु नानक साहब नूं सब नूं गल नाल लाया। सो मेरी बेनती है कट्टड़वाद तो बाहर निकलीए आपां, ते जिहड़ी अज बहुत लोड़ है जिहड़े वहम भुलेखे पाए जा रहे ने जपजी साहब के पाठ उत्ते भोरा साहब उत्ते श्री हरिमंदर साहब के सरोवरों उत्ते जो प्रचारकों वालों किंतु परंतु किए जा रहे हैं वो संगतों के हिरदे वलूंदर रहे, तो ये वास्ते मेरी बेनती है जो संगत टीवी है वह बहुत सोहना उपराला कर रही है, जिथे गुरु नानक प्रकाश कथा
चलती है चैनल तो उस संगत नूं बहुत वधिया संदेश भाई संतोख सिंह जीआं दे जो बहुत उन्होंने सतगुरां दे बाबत कला कला प्रमाण दे के बहुत सुंदर प्रमाण दे के संगतां नूं जोड़िया आ। सो सानू अपने इतिहास नाल बाणी नाल जुड़ना चाहिए बच्चों गुरु नानक साहब जी दियां छोटिया छोटिया साखियां सुनाइए जिदे तो साडे बच्चों नूं जीवन विच वड्डी सिख्या मिल सके जी। बिल्कुल संगत टीवी के उपर साडा उपराला ही रहिंदा कि शरदा जागे साडा प्यार जागे जिवें आप जी ने हुणे गल सांझी कीती है कि बच्चों नूं छोटिया छोटिया साखियां सुनाइए बच्चों के अंदर वो छोटे उम्र के ऐसा प्यार पै जाए कि उन्होंने लगे कि गुरु बाबा मेरा है तो मैं गुरु बाबे का जो ऐसी सांझ बचपन के पै जाएगी तो वह फिर वड्डे हो के भी वह परिपक्ता जी बनी रहेगी। सो ऐसे उदम असं भी कर रहे हैं तुम भी कर रहे हो। सो आप हम अगले पड़ाव वाल वादे फिर आप वाहगुरु जी का खालसा। सो महापुरखों वालों पिछले करीब 30 साल तो की हुई जी गुरु घर की सेवा संगतान जोड़न की सेवा वह एक प्रतख नमूना इतने आप मिल रहा कि लगभग हर नगर के संगत वड्डी तादाद सेवा दे वास्ते तत्पर खड़िया ने। इत्थे भी असी तक सकते हैं कि नगर नंगल लुबाणा इत्थे वड्डी तादाद दे विच संगतां देखो दोनों पासे बीबियां भैणां भी खड़िया ने सिंघ भी सेवा च जुटे हुए ने। सो आ छोटे छोटे बच्चे जिहड़े ने ओह भी स्वागत दे वास्ते खड़े ने। सो गुरु साहब जी दे रहमत दे प्रतख सबूत जड़े ने इत्थे असीं वेख सकदे आ। सो संगतां बड़े चाह उत्साह दे नाल सेवा दे विच जुटियां होईयां ने। सो आपां तक सकदे आ कि उडीनी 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 कब कर आवेरी। सो कई कई घंटिया की उड़ीक तो बाद नगर कीर्तन पहुँच रहा। सो संगतां अखां दे विच वो सदरां दे फुल लै के उड़ीक कर रही ने। सो गुरु के निशान सिंह पर प्यारे साहबान पालकी साहब के स्वागत वास्ते बेअंत संगतां वेखो दोनों पासे किन्नी चढ़दी कला दे विच छोटे वड्डे बजुर्ग बच्चे बीबियां भैणां सब खड़े ने। सो एक जागृति कई बार आप समझते हैं कि नगर कीर्तन के नाल की होएगा नगर कीर्तन के नाल साडे अंदर का वो प्यार जागदा सानू मौका मिलता हो सकता है जिहड़ियां संगतां इन्हां दे विचों कई उत्थे जा के नमस्कार ना कर पाउण सुल्तानपुर लोधी जां कोई होर कारण होए पर इत्थे गुरु साहब जी दे चरण परसन दे मौका जिहड़ा इन्हां नूं सब नूं मिल रहा। सो गुरु नानक साहब जी दे चरण परस दियां होईयां संगतां आपां तक रहे हां। सो सुंदर पालकी साहब दे विच इत्थे तन तन श्री गुरु ग्रंथ साहब जी सुभाईमान ने उत्थे संगतां नमस्कार कर रहीआं ने। सो बड़े प्यार सत्कार दे नाल संगतां नमस्कार करदियां होईआं पिछे जिहड़ी होर पिक पालकी साहब नुमा गड्डी सजी होई आ उहदे विच निरंतर कीर्तन चल रहा क्योंकि नगर कीर्तन का जिहड़ा असली स्वरूप है वह कीर्तन के नाल ही संपूर्ण होंदा। सो वख वख जथे लगातार कीर्तन के राही सेवा कर रहे हैं ते नाल ही नाल सुनेहा जिहड़ा गुरु साहब जी का चढ़दी कला का सुनेहा सतनाम का मंत्र जड़ाया कलयुग बाबे तारिया सतनाम कर मंत्र सुनाया। सो धारना के नाल सिंह जिहड़े ने कीर्तन करते पे ने। सो आप संगतां दे नाल सारा साझा करते पे हाँ। सो सारा जथा संत बाबा सरूप सिंह जी उन्हां दे बेटे भाई गुरप्रीत सिंह जी तो होर सारे सिंह Thank you.
निजामपुर नगर निजामपुर विखे इस वक्त नगर कीर्तन पहुंचे है। राड़ा सर संप्रदाय वालों इस स्थान के उत्ते जो प्रबंध चल रहा सेवावान चल रही ने सो महापुरखा वालों सिंह साहब ज्ञानी गुरबचन सिंह जी का सन्मान किया जा रहा जी। सो महापुरखा वालों सिंह साहब ज्ञानी गुरबचन सिंह जी का सन्मान भेट करते हुए सबका जथेदार श्री अकाल तख्त साहब सो उन्होंने वालों सन्मान भेट किया गया। सो सिंह साहब जी इस वक्त कुछ बचन साझे करो। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। अज समुचा खालसा पंथ साहिब श्री गुरु नानक देव जी दे 550 साल प्रकाश पुरब नूं मनाउण वास्ते महान उपराले कर रहा है। उसे संबंध दे विच महान परोपकारी नाम बाणी दे रसीए संत बाबा सरूप सिंह जी चंडीगढ़ वाले बहुत वड्डा नगर कीर्तन चंडीगढ़ तों प्रारंभ करके वख-वख शहर विच दी हुंदा होया सुल्तानपुर साहिब दी पावन पवित्र धरती ते गुरद्वारा बीर साहिब विखे पहुँच के संपूर्णता होवेगी। महापुरख संत बाबा सरूप सिंह जी चंडीगढ़ वाले देश विदेश विच अमृत संचार करके गुरमत दा प्रचार करके संगतां नूं जोड़ रहे ने। उत्थे इस पंजाब दे विच जिथे कोई भी प्रचारक नहीं पहुँचता उत्थे पहुँच के अस्थान बना के प्रचार दे राही संगतां नूं धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे नाल जोड़ रहे ने। वडभागी संगतां ने जिहड़ियां नगर कीर्तन दे विच शामिल हो के अपने जीवन नूं सफल कर रही ने। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। सो वख-वख नगरां ते जिवें आपां पिछे भी दर्शन किए कि वड्डी तादाद दे विच संगतां दर्शनां दे वास्ते आ रही ने। सो जिथे भी नगर कीर्तन का पड़ाव बनता है उत्थे आपां देख सकते हैं कि एक काफला निरंतर वड्डा हो जा रहा। सो बड़ी वड्डी तादाद दे विच इस वक्त असीं देख सकते हैं कि महापुरशां वल्लों किड्डा वड्डा काफला इस वक्त गुरद्वारा बेर साहिब जा रहा है। गुरद्वारा बेर साहिब सुल्तानपुर लोधी दर्शनां नूं करन वास्ते संगतां सवेरे अमृत वेले तो चलियां होईयां ने। सो हुण तकरीबन बहुत वड्डी तादाद दे संगतां जिहड़ियां ने दर्शन करन वास्ते जा रहियां ने। बहुत बहुत धन्नवाद बाबा सरन सिंह जी बाबा रमनदीप सिंह जी अते बाबा Thank you.
बहुत उत्साह है आप देख सकते हैं। वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह जी। किवें लग रहा गुरु के दर ते पहुंच गए जी? जी आज बहुत ही आनंद प्राप्त हो रहा है। अज इस तरह के दर्शन करके सू महसूस हो रहा है कि ननकाना साहब की धरती से जिवें सू प्रत्यक्ष दर्शन हो रहे हैं। धन ने यह गलियां धन वो समा जो गुरु नानक पातशाह ने गलिया च लंघे हो गए। अज उस धरती की सू चरण दूर प्राप्त हो रही है। तो गुरद्वारा संसद साहब 38 चंडीगढ़ तो यह जो 550 साल शताब्दी नगर कीर्तन तुरिया है वह अनेक ही संगत आनंद माणिया है। गुरु नानक साहब की कृपा द्वारा अज सू सारू दर्शन करने का समा मिले है। सारिया का जी कोटान कोट शुकराना वाहेगुरू जी का खालसा। तो बिल्कुल नानक दे उस उच्चे दर के उत्ते सजदा करने वास्ते नमस्कार करने वास्ते सारिया संगत जड़िया ने पहुंचिया हुई ने। इधर प्रबंधक जन जड़े ने जिया आखण वास्ते सकत्र साहबान मैनेजर साहबान हेड ग्रंथी साहबान तो सारिया महान हस्तियां जड़िया ने इस वक्त सजदे वास्ते पहुंचिया ने। सारिया प्रमुख शख्सियत गुरद्वारा बेर साहब दिया इस वक्त पहुंचिया हुई ने। तो बिल्कुल समा बहुत है खुशियां भरिया खुशियां भरपूर समा भाई साहब जी वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। बड़े चावान च संगत आई है जी कुछ वचन साझे करो इस वक्त। जगत गुरु धन गुरु नानक साहब महाराज जी के प्रकाश गुरपुरब का उत्साह पूरी दुनिया के अंदर जिथे जिथे भी गुरु नानक नाम लेवा सिख संगत वसदिया ने उन्होंने हिरदिया के अंदर चा आ। इतों तक मैं तो देखा आ कि जेडे गुरु नानक नाम लेवा है उन्होंने तो है ही जेडे दूसरे धर्मां दे लोक उन्होंने मन में भी चा अज असी दूसरे धर्मां दे लोगों को बुला के मीटिंग की उन्होंने इन्ना चा किया कि गुरु नानक साहब महाराज जी साढ़े भी सांझे सन। तो इस करके समुचा संसार गुरु नानक साहब महाराज जी को नमस्कार करता है। तो उत्साह संगत के अंदर ठाठा मार रहा है। तो वक् वक् इलाकों से नगर कीर्तन भी गुरु नानक साहब महाराज जी के स्थान पर पहुँच रहे जी आया कहने जी वाहेगुरू जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। तो जी आया आखिरते वास्ते हेड ग्रंथ साहबान मैनेजर साहबान सिकंदर साहबान सारे प्रमुख हस्तियां जड़िया ने इस वक्त स्वागत लिए पहुंचिया ने। सतगुरु सच्चे पातशाह जी दियां यह प्रतख रहमत जो असं वाच रहे हैं कल तारण गुरु नानक आया गुरु नानक साहब जी की यह प्रतख रहमत इस वक्त दर्शन कर रहे हैं। दसां पातशाहियां दी जोत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पाठ दीदार दा ध्यान धरके बोलो जी। पंजां प्यारियां चौहां साहिब जादियां 40 मुक्तियां हठियां जपियां तपियां जिन्हां नाम जपिया वंड छकिया देख चलाई तेग वाही देख के अणडिठ कीता तिना प्यारियां सच्यारियां दी कमाई दा ध्यान धरके खालसा जी बोलो जी।
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੁਹਾਈਆਂ ਚਰਖੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਰਾਏ ਗਏ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਏ ਤਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਪ੍ਰਥਮ ਹੈ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਚਿੱਤ ਆਵੈ ਚਿੱਤ ਆਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੈ ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਸ਼ਿਆ ਰਿਆਇਤ ਦੇਖ ਤੇਗ ਫਤਹਿ ਬਿਰਦ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਇ ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ ਕੇਸ ਦਾਨ ਰਹਿਤ ਦਾਨ ਵਿਵੇਕ ਦਾਨ ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ ਨਾਮ ਦਾਨ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਜੀ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਬੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲੋ ਜੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਾਨ ਨੀਵਾਂ ਮਤ ਉੱਚੀ ਮਤ ਦਾ ਰਾਖਾ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੀ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਚਾਲੇ ਪਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸੋ ਬੜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਸੰਪੂਰਨ ਹੋਇਆ ਸੋ ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰੀਏ ਸੰਗਤਾਂ ਪਹੁੰਚ ਗਈਆਂ ਨੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸ਼੍ਰੀ ਬੇਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਸੋ ਇਹ ਪਾਵਨ ਪਿੱਤਰ ਸਥਾਨ ਜਿੱਥੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਵੇਈਂ ਦੇ ਕੰਢੇ 'ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਲੰਬਾ ਅਰਸਾ ਬੰਦਗੀ ਕੀਤੀ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਉਸ ਪਾਵਨ ਬੰਦਗੀ ਸਥਾਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਪਾਂ ਸੋ ਅੱਗੇ ਗੱਤਕੇ ਵਾਲੇ ਸਿੰਘ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸਿੰਘ ਚੱਕਰ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਸੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਸੰਤ ਸਿਪਾਹੀ ਦਾ ਜੋ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸਿਧਾਂਤ ਹੈ ਕਰ
ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸੰਗਤਾਂ ਜੈ ਜੈਕਾਰ ਕਰਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਜੈ ਲੈ ਕਰਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਪੰਜ ਪਿਆਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨਿਸ਼ਾਨ ਚੀ ਸਿੰਘ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸੀਸ 'ਤੇ ਸੁਭਾਈਮਾਨ ਕਰਕੇ ਭਾਈ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਹੋਰ ਸਿੰਘ ਨਾਲ ਸੇਵਾ 'ਚ ਨੇ, ਮੈਨੇਜਰ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਸਕੱਤਰ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਸੋ ਹੋਰ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਸਾਹਿਬਾਨ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪਾਵਨ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਹੋਈ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਤਾਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਦਰ 'ਤੇ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ। ਸੈਂਕੜੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਾ ਪੈਂਡਾ ਤੈਅ ਕਰਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਤੋਂ ਘਰਾਂ ਤੋਂ ਨਿਕਲੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਇਸ ਵਕਤ ਇੱਥੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਕਰੀਬ 9:30 ਦਾ ਰਾਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਸੋ ਕਾਫੀ ਗਰਮੀ ਦਾ ਮੌਸਮ, ਉਹਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਬੜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਕਿੰਨੇ ਜੋਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਾਹੌਲ ਜੋ ਆਪਾਂ ਤੱਕਿਆ ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਬਣਦਾ। ਸੋ ਬੜੀ ਚਾਹ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਨੇ ਵਧਾਈਆਂ ਦੇਣ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਬਾਬੇ ਜੀ ਦੇ ਉਸ ਪਾਵਨ ਦਿਹਾੜੇ ਦੀਆਂ। ਸੂ ਜਗਤ ਨੂੰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪ੍ਰਗਟਿਆ ਮਿੱਟੀ ਧੁੰਦ ਜਗ ਚਾਨਣ ਹੋਆ। ਸੋ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਕਰਮ ਸਥਲੀ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਨਾ ਵੀ ਸਿਖਾਇਆ, ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਸਿਖਾਈ, ਬੰਦਗੀ ਕਰਨੀ ਸਿਖਾਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜੋ ਆਪਣੇ ਪੂਜਨੀਕ ਬੇਬੇ ਨਾਨਕੀ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ ਸੁਨੇਹ, ਉਹ ਵੀ ਇਸ ਧਰਤੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤਾ। ਭੈਣ ਭਰਾ ਦਾ ਦਰਗਾਹੀ ਪਿਆਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਹੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਰੀਆਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਇਸ ਦਰ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚਾਹੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁੱਖ ਆਸਣ ਸੇਵਾ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਪਰ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਚਾਹ ਉਤਸ਼ਾਹ ਬਿਲਕੁਲ ਉਵੇਂ ਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਾਜ਼ਰ ਹਜ਼ੂਰ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਾਹਰ ਜ਼ਹੂਰ ਹੈ ਕਿ ਹਾਜ਼ਰ ਹਜ਼ੂਰ ਹੈ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਜ਼ਰ ਸਮਝਦੇ ਹੋਏ, ਜਾਣਦੇ ਹੋਏ ਨਮਸਕਾਰਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸੰਗਤਾਂ, ਡੰਡੌਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਇਸ ਦਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇਸ ਦਰ ਦੀ ਮਸਤਕ ਲੱਗੇ ਸਾਧ ਰੇਣ ਵਡਭਾਗ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ। ਸੋ ਇਸ ਦਰ ਦੀ ਚਰਨ ਧੂੜੀ ਨੂੰ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵਡਭਾਗਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਜਿਸ ਘੜੀ ਨੂੰ ਉਡੀਕਦੀਆਂ ਸੀ, ਜਿਸ ਮਿਲਾਪ ਦੀ ਘੜੀ ਨੂੰ ਉਡੀਕ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਸੰਗਤਾਂ, ਉਹ ਇਸ ਵਕਤ ਸੋ ਦਰ ਤੇਰਾ ਕਿਹਾ ਸੋ ਕਰ ਕਿਹਾ ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ। ਸੋ ਇਹ ਉਸ ਮਾਲਕ ਦਾ ਦਰ ਹੈ, ਆਪ ਨਾਰਾਇਣ ਕਲਾਤਾਰ ਜਗ ਮੈਂ ਪਰਵਰਿਓ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਦਰ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬੈਠ ਕਰਕੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਤਪਾਲਨਾ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹਾਜ਼ਰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ, ਜ਼ਾਹਰ ਜ਼ਹੂਰ ਨੇ। ਅਤੇ ਭਾਵਨਾ ਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਤੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਆਏ ਹਾਂ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਆਏ ਹਾਂ। ਸੋ ਉਸੇ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕੋ ਸੈਂਕੜਿਆਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਡੀਆਂ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਆਂ ਅਤੇ ਇਸ ਵਕਤ ਆਪਾਂ ਤੱਕ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਤਾਦਾਦ ਹੈ, ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੀਆਂ ਅਤੇ ਅਜੇ ਪਿੱਛੇ ਕਿੰਨੀ ਲੰਬੀ ਕਤਾਰ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਰੀ
ਵਹੀਰ ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਸੰਗਤਾਂ ਦਾ ਉਹ ਵਲਵਲਾ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਇੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਗਰਮੀ ਨਹੀਂ ਤੰਗ ਕਰ ਰਹੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਚਾਅ ਹੈ, ਇੱਕ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਬਾਬੇ ਦੇ 550 ਸਾਲਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਪੁਰਬ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਆਏ ਹਾਂ। ਇਹ ਪਾਵਨ ਧਰਤੀ ਜਿਸਨੂੰ ਕਿ ਦੂਜਾ ਨਨਕਾਣਾ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋਇਆ ਉਹ ਧਰਤੀ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸਰਹੱਦੋਂ ਦੂਜੇ ਪਾਰ ਰਹਿ ਗਈ, ਪਰ ਇਹ ਜੋ ਸੁਲਤਾਨਪੁਰ ਲੋਧੀ ਦੀ ਧਰਤੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਬੇਬੇ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੈ ਆਏ ਸਨ, ਭਾਈ ਅਜੈ ਰਾਮ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅਨੰਨ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਸਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੇਖੋ ਅੱਜ ਇਸ ਤਾਂ ਕਣ ਕਣ ਪੂਜਣ ਯੋਗ ਹੈ। ਸੰਗਤਾਂ ਇੱਥੇ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਚਰਨ ਤੂੜੀ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਇਹ ਰਹਿਮਤ, ਇਹ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਇਸ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜੋ ਪ੍ਰਤੱਖ ਵਰਤਦੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਦੋ ਕਰ ਜੋੜ ਕਰੋ ਅਰਦਾਸ, ਤੁਧ ਭਾਵੇ ਤਾਂ ਨਿਰਾਸ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਰਜੋਈ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਸੰਤ ਸਰੂਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨਾਲ ਦੇ ਸਿੰਘ ਸਾਰਾ ਜਥਾ ਅਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸੰਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਸੈਕਟਰ 38 ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਮਿਹਰ ਅਸੀਸ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਆਪਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ। ਕਿੰਨੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀਆਂ ਮਿਹਰਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ, ਬੜੇ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਨੇ ਜੈਕਾਰੇ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀਆਂ ਮਿਹਰਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ। ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਵੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਇਸ ਪਾਵਨ ਪਿੱਤਰ ਦਰ ਦੇ, ਸੋ ਸਾਡੀ ਸੇਵਾ ਵੀ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀ, ਫਤਿਹ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਆਗਿਆ ਲਵਾਂਗੇ। ਸੰਗਤ ਟੀ ਵੀ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਹੀ ਆਪ ਜੀ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿੰਦੇ ਰਹੋ, ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਤਪਰ ਹੋ ਸਕੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।